हेलो गाइज, आज हम मिक्सी में गन्ने का जूस निकालने जा रहे हैं। गन्ने की मशीन निचोड़ने का काम करती है और मशीन बढ़ता है मिक्सिंग करने का काम करता है। तो आज ये गन्ने का जूस बना पाएगी या नहीं बना पाएगी या फिर क्या होता है, ये वीडियो में देखते हैं आगे। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलो सबसे पहले गन्ने को छिल लेते हैं, वैसे ही छिल लेते हैं। तो फाइनली हमने ये छिल लिया है और इसको मिक्सी को चालू करते हैं। चलो तो थोड़ा पानी डालते हैं इसमें। चलो मिक्सिंग तो हो गया है, अब छान के देखते हैं, देखिए क्या होता है, क्या निकलता है इसमें। इसको हटाते हैं इधर। भाई साहब, ये तो कुछ और ही बन गया। ये तो सूजी का हलवा बन गया। गन्ने का जूस जब मिक्सी में निकाला तो ये सूजी का हलवा बन गया है नहीं? ले खा लिया था? ले खा ले, खा ले, खा ले, अरे तू खा ले। तो ये होता है जब मिक्सी में गन्ने का जूस निकालते हैं। चलो हटाओ।